हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आज असी करन जा रहे हैं होमोनिम्स। होमोनिम्स की होंदे ने कि कुछ शब्द जिन्हां दी प्रोनंसिएशन सेम होंदी है, बोलन विच सानू इको जे लगदे ने, पर उन्हां दे स्पेलिंग्स ते उन्हां दे मीनिंग्स अलग-अलग होंदे ने, उन्हां वर्ड्स नू असी कहने आ होमोनिम्स। सच वर्ड्स आर कॉल्ड होमोनिम्स। हियर आर अ फ्यू पेयर्स ऑफ वर्ड्स। सो आपां दे कुछ एग्जांपल देखदे हां, जिद्दां राइट राइट, थ्रू थ्रू, सर सियो, wait wait, seen seen। ठीक, सो इन्हां दे स्पेलिंग्स अलग है, इन्हां दे मीनिंग्स अलग है, पर इन्हां दी प्रोनंसिएशन तकरीबन तकरीबन सेम हुंदी है। सो इन्हां नूं आपां कहिंदे आ होमोनिम्स। जिद्दां एक वर्ड है अलाउड, ठीक है, जे आपां कहीए द टीचर अलाउड मी, कि टीचर ने मैनूं आग्या दे दित्ती, ओके, टू गो होम अ लिटल अर्ली, कि थोड़ी जल्दी तू घर जा सकदा है। ते दूजा सेंटेंस की है, प्लीज रीड दिस पोएम अलाउड। हुण देखो, दोनों की प्रोनंसिएशन तकरीबन तकरीबन सेम है, पर दोनों के स्पेलिंग्स ते मीनिंग्स इहदे च फर्क है। सो आओ आपां इहो जिही कुछ अज होमोनिम्स करांगे। लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट है बर्थ। सो कुछ वर्ड्स इहो जे ने जो मैनूं लगदा हुंदा कि पेपर पाण ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਫੇਵਰੇਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇਹ ਦੋ ਵਰਡਸ ਹਨ, ਬਰਥ ਤੇ ਬਰਥ। ਸੋ ਬੀ ਈ ਆਰ ਟੀ ਐਚ, ਇਸ ਬਰਥ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਦੇ ਡੱਬੇ ਦੀ ਸੀਟ। ਦੂਜਾ ਬਰਥ ਬੀ ਆਈ ਆਰ ਟੀ ਐਚ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਨਮ। ਸੋ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਵੀ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ ਕਿ ਵੀ ਕੈਂਸਲਡ ਦ ਟ੍ਰਿਪ, ਅਸੀਂ ਟ੍ਰਿਪ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਵੀ ਵਰ ਨਾਟ ਗੈਟਿੰਗ ਅ ਬਰਥ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ ਵਿੱਚ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਟ੍ਰਿਪ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਦੂਜਾ ਬਰਥ, ਯੂ ਮਸਟ ਰਾਈਟ ਯੂਅਰ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਕਰੈਕਟਲੀ, ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਠੀਕ ਠੀਕ ਲਿਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਬ੍ਰੇਕ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕ। ਦੂਜਾ ਬ੍ਰੇਕ, ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਦ ਬ੍ਰੇਕ ਫੇਲਡ ਐਂਡ ਦ ਬੱਸ ਹਿੱਟ ਦ ਮਰੂਤੀ ਕਾਰ ਇਨ ਫਰੰਟ, ਬੱਸ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕ ਫੇਲ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਉਹ ਮਰੂਤੀ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੱਜੀ। ਸੈਕਿੰਡ ਬ੍ਰੇਕ, ਦਿਸ ਵੇਸ ਇਜ਼ ਮੇਡ ਆਫ ਗਲਾਸ, ਵੇਸ ਹੁੰਦਾ ਗਮਲਾ, ਕਿ ਇਹ ਗਮਲਾ ਗਲਾਸ ਦਾ ਯਾਨੀ ਕੱਚ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਫ ਇਟ ਫਾਲਸ, ਜੇ ਗਿਰਦਾ ਹੈ, ਇਟ ਵਿਲ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਬ੍ਰੇਕ, ਤਾਂ ਇਹ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਡੂ ਨਾਟ ਬ੍ਰੇਕ ਦ ਗਲਾਸ, ਓਕੇ। ਥਰਡ, ਸੈੱਲ ਸੀ ਈ ਡਬਲ ਐਲ, ਸੋ ਇਹ ਸੈੱਲ ਕਿਹੜੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਘੜੀ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਰਿਮੋਟ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੈੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੇਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਉਹ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਸਪੈਲਿੰਗ ਸੇਮ ਨੇ, ਸੀ ਈ ਡਬਲ ਐਲ, ਓਕੇ। ਸੋ ਇਹ ਸੈਂਟੈਂਸ ਕੀ ਆਏਗਾ, ਦਿਸ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਸਟਰ ਵਰਕਸ ਔਨ ਟੂ ਪੈਨਸਲ ਸੈੱਲਸ, ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰੇਡੀਓ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਦੋ ਪੈਨਸਲ ਸੈੱਲ ਲੱਗਦੇ ਹਨ। ਦੂਸਰਾ, ਸੋ ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਹੈ, ਸੈੱਲ ਐਸ ਈ ਡਬਲ ਐਲ ਯਾਨੀ ਵੇਚਣਾ, ਵੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸੈੱਲ ਅਵਰ ਓਲਡ ਫਰਨੀਚਰ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੁਰਾਣਾ ਫਰਨੀਚਰ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਫੋਰਥ, ਡਾਈਡ, ਮਰ ਗਿਆ। ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਹੈ, ਡਾਈਡ ਯਾਨੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੰਗਣਾ, ਓਕੇ। ਸੋ ਡਾਈਡ ਦਾ ਕੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਹਿਜ਼ ਫਾਦਰ ਰਿਟਾਇਰਡ ਐਟ ਦਾ ਏਜ ਆਫ 80, ਉਸਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਡਾਈਡ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਸ਼ੀ ਡਾਈਡ ਹਰ ਹੇਅਰ ਡਾਰਕ ਬਰਾਊਨ, ਕਿ ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲ ਗੂੜੇ ਪੂਰੇ ਰੰਗ ਲਏ। ਫਿਫਥ, ਡੋਜ, ਡੋਜ ਦੀ ਖੁਰਾਕ, ਜਸਟ ਵਨ ਡੋਜ ਆਫ ਦਿਸ ਮੈਡੀਸਿਨ ਕਿਉਰਡ ਮੀ ਆਫ ਮਾਈ ਹੈਡੇਕ, ਇਸ ਦਵਾਈ ਦੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਖੁਰਾਕ ਨੇ ਮੇਰਾ ਹੈਡੇਕ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਹੈ, ਡੋਜ, ਡੋਜ ਹੁੰਦਾ ਉਂਗਣਾ, ਨੀਂਦ ਆਣੀ, ਓਕੇ, ਹੈਵ ਲਾਈਟ ਸਲੀਪ, ਇਫ ਆਈ ਕੈਨ ਡੋਜ ਫੋਰ ਅ ਫਿਊ ਮਿੰਟਸ ਆਈ ਵਿਲ ਬੀ ਰਿਫਰੈਸ਼ਡ, ਕਿ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਸੌਣ ਲਈ ਕੁਝ ਪਲ ਮਿਲ ਜਾਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਰੋ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਸਿਕਸ, ਹੇਅਰ, ਵਾਲ, ਤੇ ਹੇਅਰ ਖਰਗੋਸ਼, ਗ੍ਰੇ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਥੋਟ ਟੂ ਬੀ ਅ ਸਾਈਨ ਆਫ ਵਿਜ਼ਡਮ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰੇ ਹੇਅਰ ਹਨ ਯਾਨੀ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ, ਉਹ ਸਿਆਣਪ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਹੇਅਰ ਕੀ ਹੈ, ਖਰਗੋਸ਼, ਦ ਹੇਅਰ ਕੁਡ ਰਨ ਵੈਰੀ ਫਾਸਟ ਬਟ ਹੀ ਵਾਜ ਲੇਜ਼ੀ, ਕਿ ਖਰਗੋਸ਼ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਭੱਜ ਸਕਦਾ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਸੁਸਤ ਸੀ। ਸੈਵਨਥ, ਹੀਲ ਯਾਨੀ ਉਪਚਾਰ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਦੂਜਾ ਐਚ ਡਬਲ ਈ ਐਲ, ਹੀਲ ਯਾਨੀ ਅੱਡੀ, ਦ ਵੂਡ took a long time to heal, ਕਿਸ ਜ਼ਖਮ ਨੇ ਠੀਕ ਹੋਣ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਲੈ ਲਿਆ। ਅਤੇ ਦੂਜਾ, ਹੀਲ, ਹੀ ਫੈਲ ਔਨ ਅ ਪੀਸ ਆਫ ਬਰੋਕਨ ਗਲਾਸ ਐਂਡ ਗੋਟ ਅ ਕੱਟ ਔਨ ਦਾ ਹੀਲ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਕੱਚ ਦਾ ਗਲਾਸ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਜਿਸ ਨੇ ਉਸ ਦੀ ਅੱਡੀ 'ਤੇ ਕੱਟ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਇੰਨੇ ਔਖੇ ਔਖੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਵੀ ਬਣਾ ਦੋਗੇ ਕਿ ਆਈ ਲਾਈਕ ਹਾਈ ਹੀਲ ਸੈਂਡਲ, ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਈ ਹੀਲ ਸੈਂਡਲ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਓਕੇ। ਨੈਕਸਟ, ਏਟਥ,
पेन, दूसरा पेन, सो पी ए आई एन हुंदा दर्द, ते पी ए एन ई ए हुंदा शीशा। शी ओवर एट, उसने ज्यादा खा लिया, एंड गोट पेन इन द स्टमक, ते उसके पेट च दर्द हो गया। ते दूजा पेन, द बॉल हिट द विंडो पेन एंड ब्रोक इट, बॉल खिड़की दे शीशे दे वज्जी अते इसने शीशा तोड़ दिता। नाइन्थ पेयर, सो पहले पेयर का मतलब हुंदा जोड़ा, पी ए आर ई इहदा मतलब हुंदा कटना। सो पेयर, आई हैव बॉट अ न्यू पेयर ऑफ शूज, कि मैं नवा जोड़ा शूज का खरीदया है। सैकेंड पेयर, यू मस्ट पेयर योर नेल्स रेगुलरली, कि तुहानू अपने नो निरंतर कटने चाहिए हैं। टेंथ पीस, पहला पीस है शांति, तो पी आई ई सी ई ए हुंदा टुकड़ा। A country can progress only during peace time, कि एक देश सिर्फ शांति दे दौरान ही तरक्की कर सकता है। तो दूसरा पी आई ई सी ई टुकड़ा, I need a piece of rope to tie this bundle, कि मैनु इस बंडल नू बनन लई एक रस्सी दा टुकड़ा चाहिदा है। 11th pray, अरदास करनी, ते दूसरा pray शिकार करना, I pray to God for your good health, मैं तेरी चंगी सेहत लई रब अगे अरदास करदा हां। ते pray P-R-E-Y, the tiger jumped on its prey, कि शेर अपने शिकार ते चपटिया। 12th principal, स्कूल दे कॉलेज दे प्रिंसिपल, ओके। दूजा प्रिंसिपल जिहदे पिछे ई लगी है वो की हुंदा सिद्धांत, माई मदर वेंट टू द प्रिंसिपल टू मीट द प्रिंसिपल, कि मेरे मम्मी मेरे स्कूल गए प्रिंसिपल नू मिलन लई। गांधी जी ऑलवेज फॉलोड नोबल प्रिंसिपल्स, कि गांधी जी हमेशा नेक सिद्धांत की पालना करते सन। 13th रूट मीन्स जड़, ते आर ओ यू टी ई मीन्स रस्ता। A plant gets water through its root, पौधा अपनी जड़ दे राही पानी प्राप्त करता है। Trains running on this route are often late, इस रस्ते ते चलन वालियां ट्रेन्स अक्सर लेट ही हुंदियां हन। 14th stair, पौड़ियां, ते S-T-A-R-E stair हुंदा किसे वल लगातार ताड़ी जाना उन्हों देखी जाना। The man slipped, व्यक्ति गिर गया while climbing the stairs, जदों वो stairs ते चढ़ रहा सी। Stair, it is a bad habit, ए बुरी आदत है, to stare at anyone, के किसे वल बार बार देखी जाना। 15th story, ये हुंदा मंजिल, ते दूजा story, ये हुंदा कहानी। My room is on the upper story of the house, मेरा कमरा घर दी उपरली मंजिल ते है। My grandmother told me a very interesting story, मेरे दादी माँ ने मैनू एक बड़ी रोचक कहानी सुनाई। 16th there means उन्हां दा, ते देयर मीन्स उत्थे। देयर हाउस इज स्मॉल बट कंफर्टेबल, कि उन्हां दा घर छोटा है पर आरामदायक है। वी वेंट देयर इन अ ग्रुप, असी एक समूह दे विच उत्थे गए। 17th वेट, इंतजार करना, दूसरा है वेट वो हुंदा पार। डोंट वेट फॉर मी फॉर मोर देन 10 मिनट्स, मेरी 10 मिनट तो ज्यादा वेट ना करना। सेकेंड की है, वट इज द वेट ऑफ दिस बैग ऑफ सीमेंट, के इस सीमेंट दी बोरी दा किन्ना पार है। 18th वेस्ट कमर, दूसरा वेस्ट बर्बाद करना। द वाटर इन द रिवर सून रोज अबव हिज वेस्ट, के नदी दा पानी जल्दी ही उस दी कमर तो भी उपर आ गया। ठीक है, सिंपल बना सकते हो तुसी, के द साइज ऑफ माई वेस्ट इज 30। तो सेकंड की है, डोंट वेस्ट मनी, पैसा बर्बाद ना करो, स्पेंड इट केयरफुली, इसनू सावधानी पूर्वक वरतो। वेदर मौसम, तो सेकंड वेदर का की मतलब है के, सो फर्स्ट द वेदर हैज सडनली टर्नड कोल्ड, के मौसम एकदम ठंडा हो गया। तो दूसरा वेदर WHETHER, आई वॉन्ट टू नो वेदर दिस आंसर इज करेक्ट, कि मैं जानना चाहता हाँ कि यह आंसर ठीक है। लास्ट एयर, H-E-I-R, H जिहड़ा है वह साइलेंट है, इनू बोलना एयर। ठीक है, एयर नहीं एयर, ठीक है एयर। कंवर महिंदर सिंह इज द नेक्स्ट एयर टू द थ्रोन, कंवर महिंदर सिंह इस तख्त का अगला वारस है। एयर, गो आउट फॉर अ वॉक इन फ्रेश एयर, कि ताज़ी हवा विच सैर करन लई जाओ। सो आपां इक एक्सरसाइज भी कर लैने आ, नीचे कुछ वर्ड्स दिते हुए ने उन्हां चों असीं पिक करके फिल इन द ब्लैंक्स करांगे। सो फर्स्ट, इट इज माई डैश नॉट टू लेंड मनी टू एनीवन, कि यह मेरा सिद्धांत है। सो प्रिंसिपल आएगा जिहदे पिछे ई लगी होएगी,
कि मेरा सिद्धांत है कि मैं किसी नूं उधार नहीं देंदा। सेकंड, द प्लेयर वाज बैडली हर्ट, खिलाड़ी नूं बुरी तरह सट लगी, एंड वाज डैश विद पेन, एंड वाज ग्रोन विद पेन, GROAN, कि वह पेन नाल चिल्लाया। थर्ड, कैन यू डैश फॉर सम टाइम, द ऑफिसर इज वेरी बिजी एट द मोमेंट, कि जिहड़े अफसर हन इस समय बिजी हन, कि की तुसीं थोड़ी देर वेट कर सकदे हो, आएगा है ना। सो WAIT आएगा। फोर्थ, अ पैसेंजर ट्रेन हिट अ स्टेशनरी गुड्स ट्रेन नियर पुणे। स्टेशनरी की होंदा स्थिर, स्पेलिंग की होंगे STATIONARY, ते दूसरा जे ERY होवे ओदा मतलब होंदा ऑफिस च यूज होण वालियां चीजां, जिदा पेन, पेंसिल, कागज। नेक्स्ट, द डैश ऑफ बसेज मे गो अप बाय 10% नेक्स्ट मंथ। सो इतों पता चलते हैं कि बसा दे किराए की गल की है। सो की आएगा, फेयर, FARE, फेयर का मतलब होंगे किराया। द फेयर ऑफ बसेज मे गो अप बाय 10% नेक्स्ट मंथ। सिक्स्थ, हैव यू डन इनफ डैश टू विन द मैच। हुण इत्थे प्रैक्टिस की गल की है। सो केड़ी प्रैक्टिस होगी, PRACTICE, प्रैक्टिस। दूजा हो जाएगा प्रैक्टाइज, ओ वो बन जाएगा, सो इत्थे नाउन आएगा प्रैक्टिस, कि तू काफ़ी प्रैक्टिस कर ली है ताकि मैच जीत सके। सेवंथ, ममता ट्राइड इन डैश टू क्लाइम टू द टॉप ऑफ द बिल्डिंग, कि ममता ने एक जरूरत वाला काम किया इस बिल्डिंग दी टॉप ते चढ़न दा। सो की आएगा, फीट, FEAT, ममता ट्राइड इन फीट टू क्लाइम टू द टॉप ऑफ द बिल्डिंग। एट्थ, द लोटस टेम्पल इन दिल्ली इज अ ग्रेट डैश ऑफ इंजीनियरिंग, द लोटस टेम्पल इन दिल्ली इज अ ग्रेट पीस ऑफ इंजीनियरिंग।